बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो मेरे दोस्त फार्मर कैसे हैं? मैं आपका दोस्त डॉक्टर शेब और आज की वीडियो लेके आया हूँ मैं अपने किसान दोस्त भाइयों के लिए जानवरों के रिलेटेड कि जैसे ही मौसम बरसात शुरू होता है, जैसे बारिशों का मौसम स्टार्ट होता है, तो जैसे ह्यूमन साइड में नज़ला ज़ुकाम, बुखार, गला ख़राब, इन्फेक्शन इश्यूज बनते हैं, ऐसे ही बड़े और छोटे जानवरों में भी ये मसाइल बनते हैं। और ये मसाइल देखने में कुछ इस तरह से नज़र आते हैं जो मैं आज बयान करने जा रहा हूँ। आज की वीडियो का हम आगाज़ करें। इससे पहले तमाम हमारे दोस्त जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, ताकि जो डेली बेस पे हम वीडियो अपलोड करते हैं वो अपने तमाम दोस्तों तक पहुँची रहें। इसके साथ ही हम अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। जैसे कि मैंने बताया है कि आज की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि अपने किसान दोस्तों को आगाह करें, क्योंकि वो मुख्तलिफ टेंशन में रहते हैं कि जानवर हो सकता है को पता नहीं क्या मसला है कि जो वो बीमार हो गया। खासकर आज की वीडियो बनाने का मकसद है वो नज़ला ज़ुकाम है, गले का इन्फेक्शन है। ज़रूरी नहीं होता कि जानवर को तेल वगैरह दिया जाए तो उसी से जो फेफड़ों का मसला है या गले का इन्फेक्शन है हो सकता है, सांस का इशू बन सकता है। नहीं, ये मौसम चेंज होने की वजह से या मौसम बारिशों होने की वजह से जानवर का चारा ज़्यादा कम करने की वजह से इशूज़ बन जाते हैं। जैसे ह्यूमन साइड में गला ख़राब हो जाता है, खराश पैदा होती है, लेकिन जानवर बोल के नहीं बताते, तो इसलिए हमें इशूज़ का पता नहीं चलता। हमने एक फील्ड में केस किया है, उसी में यही देखा है कि जो जानवर है वो क्या करता है कि चारा खाता है, लेकिन चारा जब हजम करने के लिए अगाली करता है और वापस चारा मुंह में लेके आता है तो वो अपने जबड़ों में रखना स्टार्ट कर देता है, निगलता नहीं है वो। जब हमने वजूहत देखी हैं, जाके हिस्ट्री ली है, पता किया है कि इसको तेल वगैरह दिया हो या कोई लिक्विड चीज़ दी है या कोई ऐसा फार्मूला आपने लगाया है जिससे जानवर को जो मसला बना है, तो उन्होंने बताया है कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं किया। हम सिंपल इनको चारा डालते हैं, लेकिन बारिश में ये बाहर रहते हैं जानवर, तो पानी रात का पड़ा है, ठंडा गर्म पी लिया या जैसे भी है, तो उसकी वजह से इसके गले में इन्फेक्शन हो गया। जब जानवर चारा खाता है वो नरम होता है, अंदर तो निकाल लेता है, लेकिन जब जानवर अगाली करता है और चारा वापस मुंह में लेके हजम करके वापस लेके जाना होता है तो खराश पैदा होती है गले में। उस वजह से जानवर जब वो चारा अंदर नहीं लेके जाता अपने जबड़ों में रखना स्टार्ट कर देता है। और आज हमने जो इसका ट्रीटमेंट किया है, इस टॉपिक पे बात करेंगे कि अगर जानवर के गले में खराश हो, नज़ला ज़ुकाम ना भी शो होता हो, जानवर चारा ना निकलता हो, अपने जबड़े में रखता हो, गले का इन्फेक्शन हो, जानवर नाक उठा के सांस लेता हो, तो हम उनको कौन सा ट्रीटमेंट करते हैं और कौन से टीका जात लगाते हैं। आज की हमारी वीडियो सिंपल निमोनिया के बारे में है कि जो गले का इन्फेक्शन है उस पर हमने क्या करना है। इसमें हम सिंपल मेडिसिन यूज़ करते हैं, अच्छा एंटीबायोटिक यूज़ करते हैं। अच्छे एंटीबायोटिक में या तो हम टाइजन यूज़ करते हैं या जीटाइलो, इसके अलावा टाइटा इंजेक्शन आता है वो यूज़ करते हैं। 25 से 30 ml बड़े जानवर को लगाते हैं इसकी डोज। इसके साथ हम पेन किलर यूज़ करते हैं, मिलोक्सी या लॉक्सन इंजेक्शन जो है वो यूज़ कर लेते हैं, ताकि जानवर को जो दर्द है, हल्का फुल्का बुखार है, एंटीबायोटिक के साथ ये यूज़ होगा तो जानवर रिलैक्स होगा। और साथ हम इसके अगर जानवर गब्बर नहीं है तो स्टीराइड इंजेक्शन यूज़ करते हैं। स्टीराइड इंजेक्शन में हम सिंपल डेक्सा भी यूज़ कर सकते हैं या प्रेडनिसलोन, पेनाकार्ड, सोलोमाइन टाइप इंजेक्शन यूज़ करते हैं, ताकि जानवर जो मेडिसिन लगाई है वो पूरी असर करे और जानवर रिलैक्स फील करे। इन इंजेक्शन के साथ हम जानवर को रिकमेंड करते हैं कि जानवर को जो है वो सलाइन लेक्ट्रीमोजोन बहुत अच्छी है इन्फेक्शन के लिए, फेफड़ों के लिए, वो यूज़ करवाते हैं। सलाइन लेक्ट्रीमोजोन जो है वो एक डब्बी आती है, तकरीबन 300 ग्राम की होती है या 250 ग्राम की, उसकी 2 खुराकें कर लेते हैं कि आधी जो है एक रोटी पे लगा के उसको खिला दें जानवर को, और आधी डब्बी जो है वो शाम को खिलाएं, मतलब सुबह और शाम वो खिलाते हैं, तो कम से कम 2 डब्बियाँ खिलाते हैं जानवर को। इसके अलावा जो है वो अगर देसी टोटका करना हो, सलाइन लेक्चर अवेलेबल ना हो, तो हम जानवर को गुड़ और मलट्ठी वो पीस के खिलाते हैं। पेसी गुड़ की ले लेनी है, उसमें 100 ग्राम मलट्ठी डाल के रख लेनी है, उसकी 2 खुराक करनी है, एक खुराक सुबह और एक खुराक शाम को हमने जानवर को देनी है, ताकि जानवर हमारा कंफर्टेबल और रिलैक्स रहे। ये सिंपल सा ट्रीटमेंट है जानवर के गले की खराश, इन्फेक्शन, नमोनिया, नज़ला ज़ुकाम जो होता है, जानवर नाक उठा के सांस लेता है, जानवर चारा निकलता नहीं है, चारा कम कर देता है बारिशों के मौसम में खासकर, तो ये उसका सिंपल सा ट्रीटमेंट है। ये कोई भी इशू हो, हम देखें कि जानवर थोड़ा कम कर देता है बारिशों के मौसम में, या वो जो गाली करता है और खुराक जो है वो अपने जबड़े में रख लेता है, ऐसा मसला हो, जानवर नाक को उठा के सांस ले रहा है, ऐसे इश्यूज़ में हम ये ट्रीटमेंट करते हैं और बहुत 100%
रिज़ल्ट हमें देखने में आते हैं। ये थी आज की सिंपल सी वीडियो। इसके साथ ही हमें हमारे दोस्त इजाज़त दें। कल हम एक नई वीडियो के साथ अपने दोस्तों के सामने हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि जो डेली बेस पर हम वीडियोस अपलोड करते हैं वो अपने तमाम दोस्तों तक पहुंचती रहें। अल्लाह हाफिज़।